नमस्कार भाई दोस्तों आज कई मुद्दों के ऊपर बात होगी मुद्दे छोटे मोटे नहीं मुद्दे बहुत बड़े हैं जैसे मुद्दा आया कि अभी भारत पाकिस्तान की टेबल टॉक होगी कौन करवा रहा है ट्रम्प साहब बयान दे रहे हैं लेकिन इसके अंदर थर्ड पार्टी और शामिल होगी टेबल टॉक के अंदर थर्ड पार्टी कौन सी है तकरीबन सबको पता नहीं पता होगा आपको आगे बता देंगे उसके बाद राफेल का मुद्दा वो बोल रहे हैं पाकिस्तान वाले बोल रहे हैं हमने राफेल गिराया राफेल गिराया राफेल का मुद्दा है क्या गिराया नहीं गिरा सूत्र क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे उसका और जो बात उन बोल रहा है अगर वो सच है तो बहुत खतरनाक है बहुत खतरनाक लेवल के ऊपर सच है वो अगर सच है तो ठीक है ना मानते हैं हम ये मतलब कि किसी को तकलीफ भी होगी बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी और दो दो तीन मुद्दे हैं उनके ऊपर बात की जाएगी सबसे पहले तो ये अपने हरभजन सिंह है जो कि आसाम राइफल्स एक्स सर्विसमैन वेलफेयर एसोसिएशन उत्तर प्रदेश के वो हैं अरेवा मेरिट सेक्शन से भाई ने है ना मतलब के ग्यारह सौ रुपये भेजे थे गूगल पे के ऊपर बहुत बहुत धन्यवाद इसका हरभजन सिंह भाई का और यह अपना संदीप कुमार भाई है इसने पाँच सौ रुपये भेजे थे बलजिंदर सिंह सौ रुपये सिंधु इंजीनियरिंग वर्क्स सौ रुपये और बलवीर सिंह सौ रुपये ये गूगल पे के ऊपर भेजे थे थैंक्स बटन वालों भी बताते हैं तो गूगल पे वालों के भी बताते हैं अब बात करते हैं भाई जो मतलब के मुद्दा चला हुआ है सबसे पहले लेते हैं राफेल विमान का राफेल विमान का सरकार नहीं बोल रहा है लेकिन जो बड़े बड़े हैं वाशिंगटन डी या सी एन एन ये सब बोल रहे हैं ये बोल रहे हैं बड़े बड़े मतलब कि आप अगर टेलीग्राफ की आज की रिपोर्ट पढ़ोगे रिपोर्ट पढ़ कर देख लो आप टेलीग्राफ की आज आपको बहुत कुछ समझ में आएगा बहुत कुछ क्या खोया क्या पाया वो बोल रहे हैं जो राफेल विमान बनाती है ना फ्रांस की कंपनी है दसाल्ट एविएशन उसके शेयर दस परसेंट गिर गए दस परसेंट शेयर गिर गए उसके पिछले दो दिन में क्यों गिरे कैसे गिरे ये तो भाई सूत्र बता सकते हैं सूत्र किसके पास होते हैं मंडियों के दलालों के पास होते हैं हम सूत्र नहीं रखते साथ कहने का तो हम भी कह सकते हैं सूत्रों से पता लगे गिरे हुए हैं क्यों गिरे हुए कैसे गिरे जब से ये न्यूज बाहर आई है और उसके अंदर इंडिया का नाम बार बार आ रहा है एविएशन के शेयर जो गिर रहे हैं उनमें नाम आ रहा है बार बार और यहाँ पे क्या दिखाया जा रहा है यहाँ पे ना मतलब कि इतनी ज्यादा गंदगी मचाई जा रही है एक बात बताओ हमें भारतीय सेना के ऊपर गर्व है बड़ी अच्छी बात सबको गर्व होता है भाई अपनी सेना के ऊपर कहीं को सोच रहे हो ए टू जेड को गर्व होता है लेकिन भारतीय सेना पे गर्व है तो फोटो भारत लिख भारतीय सेना पे गर्व है और फोटो मोदी साहब का लगा रखा है मोदी साहब पूरी भारतीय सेना है क्या देश के प्रधानमंत्री है वो सैनिक नहीं है सैनिक नहीं है वो कौन सी सेना में रहे हैं वो उनका फोटो लगा दिया भारतीय सेना पे गर्व है ये क्या चल रहा है उससे भी बड़ी बात जो थी जो कि जो ब्रीफिंग कर रहे थे अपने आर्मी के साहिबान ब्रीफिंग कर रहे थे ब्रीफिंग में जिक्र क्या कर रहे हैं डेनिस लिली थॉमसन विराट कोहली इनका जिक्र कर रहे हैं ब्रीफिंग किस चीज की थी ऑपरेशन सिंदूर में क्या खोया क्या पाया उसकी थी लेकिन उसके अंदर क्रिकेटरों का जिक्र शुरू हो गया विराट कोहली ने संयास ले लिया डेनिस लिली थॉमसन ये चलते थे जब उसमें इंग्लैंड का ऑस्ट्रेलिया दौरे में ये ऐसे कर देते थे ये कौन सी ब्रीफिंग चली पहले तो ये बताओ अब उसके बाद ये लोग चला रहे हैं तिरंगा यात्रा किस चीज की तिरंगा यात्रा वीडियो ये किसी को बीजेपी के मंत्री खाना खाकर हाथ पोछ रे तिरंगे से वो सम्मान है या अपमान है और सबसे बड़ी बात सेना के नाम के ऊपर फोटो नरेंद्र मोदी साहब का सेना का मान है या अपमान है ये सम्मान है या अपमान है कोई बताएगा हमारे को चल क्या रहा है ये उससे भी बड़ी चीज जो पन्नू का वीडियो है ये तो शायद आपके होश उड़ाने के लिए काफी है होश उड़ा देगा ये वीडियो आपके किसी को चाहिए ना वीडियो ले लेना वीडियो हम इसलिए दिखाते क्योंकि सस्ते टम्पू है ना भाग का रिपोर्ट मार देते हैं रिपोर्ट भाग का अभी तो टेबल टॉक भी होना है और ट्रंप है छोटे का नहीं पहले बता दिया है सरों का आप चौधरी बना रहे क्या वो तो बाहर आने वाला ने अरे वैसे सरपंच है सरपंच साहब वो अमरीका कला के सुनो पहले ये बहुत कुछ आएगा इसके अंदर सुन लेना वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह आज नरेंद्र मोदी ते ओदे मिनिस्टरां दी एक अहम मीटिंग

अगर ये होया है तो देश के लिए बड़ा ही शर्मनाक होया है ये शर्मनाक बटने लगे सर्टिफिकेट टारगेट पे आया पंजाब अभी तो रुको जरा अमरप्रीत जो कि एक सिख है उसका जवाब सी आई एम सर्विंग इंडिया विद माय सिख फेथ पर असलियत यह है कि यह भारत सिख जर्नैल फौजिया से विश्वास नहीं रखता जस्ट लाइक विक्रम मिश्री हू इज अ हिंदू एंड अ फॉरन सैक्ट्री He is facing death threats at the hands of the Indians

अभी सिर्फ अमरप्रीत सिंह जी के ऊपर नहीं और भी बहुत से सैनिकों के ऊपर है ये तीन सौ सैनिक बता रहे हैं अगर ये सच्चाई है तो ये सच्चाई बहुत खतरनाक है देश के लिए, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। और दूसरे राजनीतिक जंग लड़ना नहीं चाहते तीन सौ तो वोजी जो कोर्ट मार्शल कि सिक्सवर जस्टिस इज़ गोइंग टू अनाउंस जे किसी भी सिख बोझीरी नौकरी जानती या कोर्ट मार्शल होंडा, वी आर गोइंग टू मैच योर सैलरी, वी आर वांट टू मैच व्हाट एवर इंडियन आर्मी वाज़ गिविंग यू, क्योंकि जंग हज़े चारी है ख़तम नहीं <laughs> होगी तो फिर हिंदुस्तान देना अगर ये सच्चाई ह� ध्यान से सुने अगर ये सच्चाई है तो सच्चाई बहुत खतरनाक है और हमारे को ये पूरा का पूरा नोटंकी ड्रामा क्यों लग रहा है सरकार सरकार का सर्कस बना दिया भाई सर्कस तिरंगा यात्रा ये यात्रा वो यात्रा अभी तक अब दिखा रहे हैं अभी क्षण क्षण के न्यूज बाहर आ रही है आज आज की न्यूज है बिहार का एक और लाल पाकिस्तान गोलाबारी में शहीद अभी तो एक करके आएंगे चुनाव कहां पे है भाई चुनाव कहां पे है बिहार में अभी तो नोटंकी और ज्यादा भी होगी सिर्फ ये तिरंगा यात्रा तक नहीं रुकेगी देखना अगर बिहार में जब रेलियां चलेंगी तब कोई रोएगा रोएगा नोटंकी बाजी चलेगी ये ये सिर्फ और सिर्फ नोटंकी है सेना का कहीं जिक्र नहीं होना चाहिए राजनीति के अंदर लेकिन राजनीति के अंदर बार बार सेना को घसीटा जाता है वहीं अगर एक सैनिक सवाल उठा दे क्या किया ईरान ने रिपोर्ट दी थी वो गोबर खारिया का क्या किया बस इतना ये हमारे देश का नागरिक है संत बोलने के लिए फिर सभी को देना न संतता अगर कोई सवाल उठा दे वो देश का नागरिक नहीं है वो गद्दार हो जाता है देशद्रोही हो जाता है अगर सवाल उठाए तो बड़े कमाल की बात है ये बेशर्मी की हद होती है कोई नहीं सारे हिसाब लेगा सारे हिसाब लेगा छोड़ेगा नहीं एक भी हिसाब को वो जब लेगा ना तो रगड़ के लेगा अकालपुर की लीला चली हुई है और अकालपुर की लाठी में आवाज नहीं होती बेभाव के पड़ेगी पड़ेगी ना तब बेभाव के पड़ेगी याद रखना इस चीज को याद रखना शांति से भी चाहते हैं लेकिन उसका भी एक ड्रामा बनाया जा रहा है क्या माहौल सेट किया जा रहा है कमाल की बात है कमाल की इधर से हमारे ना सैनी साहब बोल रहे हैं कि पंजाब का भला सिर्फ बीजेपी करेगी पंजाब ने एक बार भरोसा करके देख लिया झाड़ू के ऊपर झाड़ू ने मटिया मेट कर दिया पंजाब का मटिया मेट उन भैयो को बुला रहे थे भैयो को भाग्य ना जब जहाज डूबने लगे तो सबसे पहले चूहे निकलगा भाग्य भाग्य ना भैया छोड़कर न अब उनको फिर बुलाएगा कंजरीवाल आ जाओ आ जाओ तुम्हारी वोट बनाएंगे वोट बनाएंगे क्योंकि उनको पता है तुम्हारे को वोट देंगे नहीं सिख सिख वोट नहीं देंगे अब कई बार कमर कस लेना दो का चुनाव कहीं आखिरी चुनाव ना हो जाए पंजाब के लिए सही बिल्कुल क्लियर बता रहे हैं हरियाणा का तो अट्ठा बैठ लिया है अब पंजाब की बारी है आप लोगों की क्या राय इसके बारे में अपनी राय रखना इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर बना दोस्तों और विशल दीपक यूट्यूब चैनल बात है और सच की करेंगे अब सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह